ल्यूमिनस का पीसीबी है ये। शक्ति चार्ज जो है ये मॉडल में लगता है, डबल बैटरी है 24 वोल्ट में, इसका 2250 है। तो इसका फॉल्ट देख लीजिए क्या है। तो सबसे पहले हम इसमें 24 वोल्ट डीसी कनेक्ट कर चुका हूँ और देखिए मल्टीमीटर में देखिए, ठीक है। तो ऑन करने के साथ साथ ये स्विच है, देखिए ये आपका ये वायर जो स्विच का है इसको शॉर्ट कर दिया हूँ। और इसका प्रॉब्लम देखिए क्या प्रॉब्लम है। ऑन किया, देखिए बीप लगातार बीप कर रहा है ये। तो इसका मेन फॉल्ट क्या है देख लीजिए। यहाँ पे आपका जो माइक्रो का जो 5 वोल्ट है, इसको देखिए कितना है इनपुट को दिखा रहा है, देखिए ये देखिए आपका 12.7 इनपुट सही है और आउटपुट देख लीजिए कितना है 2.6, क्योंकि इसमें 5 वोल्ट होना चाहिए था, 2.6 है। तो मतलब हम लोग माइक्रो भी चेंज करके देखा है, सेम प्रॉब्लम है इसका। तो इसका मेन प्रॉब्लम है आपका ये 5 वोल्ट कहाँ कहाँ तक गया है। देखिए यहाँ से देखिए इस तरफ आया हुआ है और यहाँ से एक आईसी लगा हुआ यहाँ पे रेगुलर PFKI। तो इसको पकड़ने से थोड़ा हीट हो रहा है, ठीक है, देखिए थोड़ा हीट हो रहा है ये। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसका जो PFKI है इसको चेंज कर लेते हैं, ठीक है। ये जो छोटा आईसी है देख लीजिए यहाँ पे, ये वाला, ठीक है। इसका लोकेशन है U6, ठीक है, U6। तो इसको पहले हम लोग चेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो 2 साइड से सोल्डर देने से ओपन हो जाएगा। 5 लेग का ऐसी है ये। तो देखिए मेरे पास ये आपका PFKI है, इसको हम बिठा लेते हैं अभी। तो देखिए इसको लगा रहा हूँ, वो बहुत छोटा सा है, अच्छा से सोल्डरिंग करना पड़ेगा इसको। हम जूम करके भी आपको नहीं दिखा पा रहा है, सोल्डरिंग होने के बाद आपको दिखा देंगे। तो देखिए ये आपका यहाँ पे फिटिंग हो चुका है, देखिए सोल्डरिंग भी हो चुका है दोनों तरफ, ठीक है। तो अभी देखिए अभी हम इसका सप्लाई वगैरह इसको चेक कर लेते हैं कितना वोल्ट आ रहा है, ठीक है। ऑन करते हैं, देखिए अभी बिल्कुल ओके है। आपका बीप जो लॉन्ग बीप था वो चला गया। अभी थोड़ा गैप में आपका गेट भी नहीं आ रहा था, तो हम इसका अभी गेट चेक कर लेंगे। देखिए 4.5 वोल्ट और इस तरफ देखिए 4.5 वोल्ट। और पहले यहाँ का सप्लाई देख लीजिए, यहाँ जो आपका 12.8 था, आउटपुट था 2.6, देखिए अभी 5 वोल्ट हो चुका है, ठीक है। अभी बिल्कुल 5 वोल्ट हो चुका है। तो हम लोगों का जो ये है, ये इसका जो PFKI है ये ख़राब था। तो और चार्जिंग भी देख लेते हैं, देखिए ऑफ कर लेते हैं। इसका मेंस जो है इसको कनेक्ट कर देते हैं पहले। यहाँ पे आपका ये न्यूट्रल है और ये आपका इनपुट सप्लाई है। और एक 100 वाट बल्ब लेते हैं, ये आपका चार्जिंग का है, इसको लगा लेते हैं। और ये आपका न्यूट्रल है। क्योंकि आपका PFKI जो है ये चार्जिंग सेक्शन में काम करता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे PFKI का
ये इस सेक्शन का काम करता है, ये रिले ऑपरेट करने के लिए। और कहाँ कहाँ आया देखिए, ये 5 वोल्ट आके ये सेक्शन के लिए। तो सबसे पहले हम लोग ऑन करते हैं डीसी। ऑन हो चुका है बिल्कुल। अभी मेंस देते हैं इसको। देखिए एक्सेप्ट भी हो चुका है, चार्जिंग भी आ चुका है। हम आपको बल्ब भी ग्लो कर रहा है कि नहीं दिखा देते हैं। जब ऑन होगा तब आपका बल्ब ग्लो करेगा।